अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि जानते मैं आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही कमाल की वीडियो लेके आऊँ जिसके अंदर मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2010 मॉडल 70 जो टोटली जेन्युइन है। ये एक भाई के पास खड़ी हुई है, ये देखें जी। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू है, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब करते हैं, बेल के बटन पर हल्का सा पुश करते हैं, जो कि तमाम आने वाली वीडियो मेरी आप भाइयों तक पहुँच सके। ये देखें जी, ये टोटल जेन्युइन 2010 मॉडल 70s है। ये देखें, कह लेंगे ये गाड़ी का कोई काम शाम नहीं हुआ। ये भाई इसका 28,000 मांग रहे हैं। टोटल जेन्युइन चढ़ी हुई है सारी गाड़ी, सब कुछ गाड़ी का जेन्युइन लगा हुआ है इसे। रिफ्लेक्टर भी इसके जेन्युइन ही लगे हुए हैं। ये देखिए, जेन्युइन गाड़ी है। इसका मीटर भी अपना जेन्युइन लगा हुआ है। ये है 2010 मॉडल 70s। देखें टैंकी टापे भी बिल्कुल साफ है। इसमें 11 साल चली हुई है गाड़ी। ये देखें जी, बैक लाइट भी इसकी जेन्युइन ही है। इसके देखें मडगाड़ तक जेन्युइन है। जो जिस बंदे के पास है उसने कुछ भी इसका चेंज नहीं करवाया हुआ।